ज्योति जी, नेजल कंजेशन कैसा है अभी गुड़िया का? अभी ठीक है। मेरे जो मेडिसिन दी थी वो काम की नहीं, उसने? आपके मेडिसिन बिल्कुल काम नहीं किए। सारा होम रेमेडीज ही यूज़ किया फिर मैंने। क्या क्या दिया आपने होम रेमेडीज में? उसके लिए एक अदरक घिस कर उसका जूस निकालना, उसमें थोड़ा सा 1 पिंच काला नमक डालना, उसमें तुलसी का पत्ता और शहद, ये मिक्स करके 3 बार दिन में थोड़ा थोड़ा 1/4 स्पून जितना थोड़ा थोड़ा सा बेबी को चटाना होता है। और उससे कफ रिलीज होता है। हम्म, और एक काला पान आता है, जो हम पान नॉर्मल खाते हैं वो नहीं, काला पान जो आता है वो पान वाले शॉप के यहाँ मिलता है। उसको कद्दूकस करके उसका टाइट से जूस निकाल के वो जूस आप पिला सकते हैं शहद मिला के। तो उससे और नाक रिलीफ उससे भी कफ का, हाँ कफ। वो नेजल कंजेशन कैसे कंट्रोल किया आपने? नेज़ल कंजेशन के लिए आप अजवाइन को गर्म करके सेक कर सकते हैं, और एक पत्ता सेक कर उसके ऊपर हल्दी का लेप लगा के, यहाँ पर लेप लगा छाती के पे? पत्ता बांध दो। ओके। हाँ, बट आपने देखा है कि रिस्पॉन्ड किया है? बिकॉज लास्ट 2 महीने से काफी परेशान हो रही थी काफ़ी परेशान एंड हुई थी। हमने काफी मेडिसिन दिया बट मेडिसिन से कोई रिलीफ नहीं हुआ था उसको। नेज़ल ड्रॉप्स भी बहुत यूज़ किए, नेबुलाइजर भी यूज़ किया, पर वो बहुत नहीं होता है। होम रेमेडीज ही ओके। अब वो क्यों नहीं हुआ था? बिकॉज इट वॉज अ फिजियोलॉजिकल इशू, कोई पैथोलॉजिकल इशू नहीं था, कोई डिजीज नहीं था, इसलिए इट डिड नॉट एक्ट। और हमने सिर्फ बाद में नेजो क्लियर और आपने जो बताया वो दिया उससे ठीक हो गया। थैंक यू।